हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम आ गया है। अगर आप लोगों का भी गला मेरे तरफ बैठा हुआ है तो आप इस रेसिपी को आजमा सकते हैं। मैंने सबसे पहले पानी ले लिया है और ये तुलसी की पत्तियां हैं और ये कुछ लौंग है और काली मिर्च, लौंग और काली मिर्च और तुलसी, और आपका चौथा जो इंग्रेडिएंट पड़ेगा वो है अदरक। ठीक है, ये सारी चीज़ें, और लास्ट में आप यूज़ कर सकते हैं हनी यानी शहद। मैं इन सबको मिला करके एक काढ़ा तैयार करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं तुलसी डालूँगी और उसके बाद में अदरक, काली मिर्च और काली लौंग जो है उसको मैं इसमें अदरक कूटने वाले में इन सबको कूट दूँगी। इनको बहुत ही अच्छे से कूटना है। ये देखिए एकदम बारीक मैंने इनको कूट दिया है। उसके बाद ये सब हम डाल देंगे अपने काढ़े में और उसको काफ़ी देर तक हम पकाएंगे। जब एक उबाल आ जाए, तो अच्छे से उबल जाए, उसके बाद हम आँच को कम कर देंगे और 2-3 मिनट तक उसको पकाएंगे। इसको हम जितने देर तक पकाएंगे, जितने देर तक उबालेंगे, उतना अच्छा होगा। दोस्तों, मेरा गला बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। ये देखिए, यहाँ पे चाय बन के तैयार हो गई है। चाय बोले, चाहे काढ़ा बोले, कुछ भी बोले, ये आपका जो है काढ़ा बन के तैयार हो गया है। अच्छा, ये जो हमने काढ़े में सामान डाला था, आप चाहें तो इसको चबा के खा भी सकते हैं। ये खाने में भी बहुत अच्छा होगा। और ये जो है मेरा काढ़ा यहाँ पर तैयार हो गया है। अब इसमें हम लास्ट में शहद डालेंगे। शहद आप 1 चम्मच या 2 चम्मच डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। 1 या 1.5 चम्मच आप डाल सकते हैं शहद डालने से स्वाद भी आ जाएगा और फ़ायदेमंद भी है। और ये मैं अपनी चाय में, अपने काढ़े में शहद डाल रही हूँ और हम इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे ज़्यादा घुमाने की ज़रूरत नहीं है, इतना भी काफ़ी है, इतना भी चल जाएगा। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लीजिए, ये हमारा काढ़ा तैयार है। सर्दियों में अक्सर गला ख़राब हो जाता है, खांसी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, उन सब के लिए ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद है। दोस्तों, मेरी आवाज़ पे मत जाना, आवाज़ सिर्फ गला ख़राब है, समझिए। ऐसे गले को ये एकदम कंठ खोल देगा, ये काढ़ा आपका कंठ खोल देगा, ये गला एकदम सही कर देगा। इस काढ़े को आप दिन में 2 से 3 बार पीजिए। 1 दिन, 2 दिन में आपको फ़र्क दिखाई देगा। ओके, थैंक यू।